नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पुष्पेंद्र कुमार स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज बात करेंगे हम कफ में खून आना यानी कि खांसी हो रही है, बलगम आ रहा है, म्यूकस आ रहा है, उसमें ब्लड आ जाता हो, ब्लड लंग्स से कफ में आ रहा है तो एक जर्नल सा है कि थोड़ा डार्क कलर का होगा और ज़्यादा मात्रा में है। थोड़ा बहुत आता है तो गले से भी रस आ जाते हैं, लेकिन कफ में लगातार खून बना हुआ है तो एक संदेश होता है ट्यूबरक्लोसिस या पल्मोनरी इन्फेक्शन तो नहीं हो गया। तो उसके लिए आप प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन या जांच करा लीजिए, एक्सरे वगैरह, और अपने नज़दीकी डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिए। बाकी एक होम्योपैथिक मेडिसिन है जो कफ में खून आना यानी कि खांसी हो रही है, खून आ जाता है, कभी कभी वोमिटिंग तक हो जाती है, ऐसी कंडीशन में जो होम्योपैथिक मेडिसिन काम आती है, जो इस परेशानी से निजात दिला सकती है आपको, बशर्ते आप एक बार इन्वेस्टिगेशन ज़रूर करा लें अपने नज़दीकी हॉस्पिटल जाके कि रियल में मुझे ट्यूबरक्लोसिस इन्फेक्शन तो नहीं है, पल्मोनरी इन्फेक्शन तो नहीं हो गया है। क्योंकि एक किसी चीज़ को डिले करना एक बड़ा बीमारी का रूप धारण कर लेती है, बड़ी बीमारी बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं कि प्रारंभ में कोई चीज़ को हम जल्दी से कंट्रोल भी कर सकते हैं और आराम से हमें दिक्कत भी नहीं आती है। तो दोस्तों, जस्टिसिया रूब्रम करके एक मदर टिंचर आता है, जस्टिसिया रूब्रम। जो ब्लड में खून आ रहा हो या वोमिटिंग हो जाती हो कभी कभी खूनी, हल्का सा डार्क कलर होता है खून का क्योंकि लंग से आता है, तो हाथों हाथ एकदम ब्राइट रेड नहीं होता, रेड हल्का सा डल या डार्क कलर का होता है। इस तरीके का यदि ब्लीडिंग आपको आ जाती है खांसते या वोमिटिंग करते हुए या कफ में लगातार इस तरीके का ब्लड आ रहा है, तो आप जस्टिसिया रूब्रम का मदर टिंचर सुबह दोपहर शाम 10 से 15 बूंदे आप यूज कर सकते हैं। बहुत अच्छी मेडिसिन है, आपकी खांसी को भी कंट्रोल करेगी, कफ को भी कंट्रोल करेगी, जो ब्लड आ रहा है उसको भी कंट्रोल करेगी। इसके साथ आप डार्क कलर का यदि कफ है, सॉरी, कफ के साथ डार्क डार्क कलर का ब्लड है, कफ बहुत ज़्यादा यानी कि खांसी बहुत ज़्यादा नहीं उठती है, लेकिन जब भी आती है तो खून आ जाता है, तो उसमें आप हेमामेलिस का मदर टिंचर सुबह दोपहर शाम 10-10 बूंदे गुनगुने पानी में डाल के पी सकते हैं। यह भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। लेकिन फिर वही मैं एक बार रिपीट करूंगा कि अपने नज़दीकी हॉस्पिटल जाके आप चेकअप ज़रूर करा लें कि कहीं कोई ज़्यादा दिक्कत तो नहीं है। यही वो मेडिसिन है जो खांसी या वोमिटिंग में एकदम से कफ में ब्लड आ जाए या हम बहुत तेज़ खांस रहे हैं उसमें ब्लड आ जाए, तो उस कंडीशन में आप जस्टिसिया रूब्रम का मदर टिंचर और हेमामालिस का मदर टिंचर यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि हम बड़े अनुभव के साथ में आपके साथ अपना अनुभव शेयर कर रहे हैं। बुक्स में से पढ़ के कोई भी चीज़ मेरे वीडियोस में शेयर नहीं की गई है। सभी क्लिनिकली देखा है मैंने रिजल्ट्स के वाकई में कौन सी मेडिसिन कितना रिजल्ट्स देती है और जिनको हम डायरेक्टली यूज कर सकते हैं एक एलोपैथी मेडिसिन की तरह, वही मेडिसिन आपको बता रहे हैं। बाकी होम्योपैथी सिम्टम्स पे चलती है, हजारों मेडिसिन है, जिसका जिस मेडिसिन से सिम्टम्स मैच करे उसी के अकॉर्डिंग हम मेडिसिन और ट्रीटमेंट उसको देते हैं। लेकिन इन वीडियोस से आप इन मेडिसिन को डायरेक्ट यूज करेंगे तो आपको आराम मिलेगा ही मिलेगा। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नमस्कार।